फैक्टर्स अफेक्टिंग रेट्स ऑफ रिएक्शंस के बारे में बात करते हैं। इसमें हम स्टडी करेंगे नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स को। हमारे पास बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो हमारे रेट्स जो डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस के होते हैं उनको अफेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। जिस तरह हमने फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर ले लिया है जी नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स। इसके अलावा हमारे पास जो रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन होती है उसके ऊपर भी डिपेंड कर रहा होता है रेट। हमारे पास उसकी हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी होती है कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर, मैंने इस तरह से लिख दिया। इसके अलावा उसका जो हमारे पास रिएक्टेंट्स होते हैं उनका पार्टिकल साइज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है इस हवाले से कि वो हमारे पास रेट को बताता है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखती हूँ पार्टिकल साइज। इसके अलावा जो हम कहते हैं कि हमारे पास जो है लाइट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है रेट्स को डिटर्मिन करने के लिए, ठीक है। कुछ हमारे पास इस तरह के भी केमिकल रिएक्शंस हो रहे होते हैं जो हमारे पास लाइट की प्रेजेंस की वजह से होते हैं, तो इसलिए उनसे भी रेट जो है वो अफेक्ट होता है, ठीक है। इसके अलावा हम कहते हैं कि टेम्परेचर जो है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हम कहते हैं कि हमारे पास एक फैक्टर होता है जो क्या बता सकता है हमारे पास रेट को किसी भी रिएक्शन के, ठीक है। तो उसके बारे में हमें जो है वो पता चल सकता है। इन कुछ हमने फैक्टर्स को यहाँ पर बताया है जी, लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स की, ठीक है। तो अगर हम देखें हमारे पास पीरियोडिक टेबल में 1A ग्रुप है, ठीक है। हम कहते हैं जी अल्कलाइन, हमारे पास उसमें मेटल्स प्रेजेंट होती हैं। इसके अलावा हमारे पास 2A ग्रुप भी है, ठीक है। अब इन दोनों में से 1A हमारे पास जो है मोर रिएक्टिव होता है, ठीक है। हम कहते हैं कि हमारे पास ये जल्दी स्पीड से अपने रिएक्शंस कर लेता है एज कम्पेयर टू 2A, ठीक है। तो इस तरह से हम कह रहे हैं कि क्योंकि इसके हमारे पास जो है अगर हम आउटर मोस्ट शेल में देखें तो एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है ना, ठीक है। और इसके पास जो है वो 2 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। अब दो का निकलना और फिर केमिकल रिएक्शन को शो करना और इस तरह से थोड़ा सा ये क्या हो जाता है हमारे पास एज कम्पेयर टू 1A जो एलिमेंट्स होते हैं ये 2A जो एलिमेंट्स होते हैं इसके कंपैरिजन में स्लो रिएक्शंस को शो करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से रेट उनका क्या हुआ, हम कहते हैं वो स्लो स्पीड में होते हैं। रिएक्शंस जितने भी होते हैं उनका रेट हम कहते हैं कि हमारे पास कम होता है एज कम्पेयर टू 1A, ठीक है। तो इसके थोड़े से हम कहते हैं कि हमारे पास क्या होते हैं जी रिएक्शंस जो होते हैं वो स्पीडी होते हैं, ठीक है, फौरन से रिएक्ट कर जाते हैं। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं सोडियम की, ठीक है। जब वो हमारे पास क्या करता है वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो एकदम से हम कहते हैं कि बम्पिंग साउंड सी आती है, ठीक है। हम कहते हैं कि छोटा सा धमाका हो जाता है जिसकी वजह से ये हमारे पास सामने रीजन आती है कि सोडियम एकदम से जो है रिएक्ट कर लेता है वाटर के साथ, ठीक है। तो फौरन से रिएक्ट करेगा। तो यही शो हो रहा है कि हमारे पास 1A ग्रुप के जो एलिमेंट्स होते हैं वो अपने रिएक्शंस फौरन से शो करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि केमिकल रिएक्टिविटी जो है वो कंट्रोल हो रही है जो उनकी आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन है उसकी वजह से भी। अब अगर यही रिएक्शन हम क्या करें इसको देख लेते हैं। हमारे पास 2 सोडियम के हमने जो है यहाँ पर मोल्स लिए हैं, उसके बाद 2 मोल्स ऑफ वाटर के साथ उसको रिएक्ट करवाया तो 2 NaOH हमारे पास क्रिएट हो गया और वाटर बन गया, ठीक है। अब मैग्नीशियम को अगर हम रिएक्ट करवाते हैं वाटर के साथ तो हमारे पास क्या होता है जी, हमारे पास एकदम से रिएक्शन नहीं होता बल्कि क्या करना पड़ता है वाटर को बॉयल करना पड़ता है। तो हमें यहाँ पर टेम्परेचर देना पड़ा, यानी कि हमें एक और यहाँ पर नीड आ गई टेम्परेचर की, तब जाके ये रिएक्शन होगा और क्या बनेगा हमारे पास मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। यहाँ पर हमारे पास क्या बन जाएगा जी, सॉरी, हमारे पास मैग्नीशियम जब स्टीम के साथ रिएक्ट करेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना के देगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसके जो हमारे पास रिएक्टिविटी है वो हमारे पास थोड़ी कम है क्योंकि हमें टेम्परेचर देना पड़ रहा है इसके लिए, जबकि यहाँ पर हमारे पास जो है कोल्ड वाटर के साथ भी इजीली ये सोडियम रिएक्ट कर जाता है। यहाँ पर हम इसको बैलेंस करते चले, हमारे पास H2 भी यहाँ पर जो है वो रिलीज होगी, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं कि हमारे पास अगर इस तरह से हो मौजूद के जो हमारे पास यूजली आयनिक कंपाउंड होते हैं जिस तरह NaCl है, ठीक है। यहाँ पर हमने शो किया इसमें 2 आयंस प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा अगर हमारे पास सिल्वर नाइट्रेट भी हो इसमें भी हमारे पास क्या है जी, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस प्रेजेंट है। सिल्वर पॉजिटिव है, नाइट्रेट नेगेटिव है, यहाँ पर सोडियम पॉजिटिव और क्लोराइड नेगेटिव, ठीक है। तो इसमें क्या होता है आयंस ने सिंपली एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है, ठीक है। तो इन तरह के रिएक्शंस को हम क्या कहते हैं,
डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस। ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, सोडियम डिस्प्लेस करके इस जगह पे आ रहा है और ये जो हमारे पास सिल्वर है ये डिस्प्लेस होके इस क्लोराइड के साथ आ रहा है, सिल्वर क्लोराइड बन गया और साथ में सोडियम नाइट्रेट बन गया। ठीक है, तो इस तरह के जो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमारे पास आयंस ने अपनी जगह को तब्दील करना होता है, उनके भी हमारे पास रेट्स जो होते हैं वो हमारा हम कह सकते हैं कि हमारे पास तेज होते हैं एज कंपेयर टू उन रिएक्शंस के जिसमें हमारे पास कोवलेंट बॉन्ड्स की रीअरेंजमेंट होना जरूरी होती है। ठीक है, जिसमें कोवलेंट बॉन्ड इन्वॉल्व हो जाते हैं, उनके कंपैरेटिवली रेट स्लो होते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो आयनिक रिएक्शंस हैं वो क्या होते हैं, मोर स्पीडी होते हैं। आयनिक रिएक्शंस क्या होते हैं जी, हमारे पास स्पीडी होते हैं या उनके रेट्स ज्यादा होते हैं। ठीक है, और एज कंपेयर टू हम कहते हैं कि हमारे पास जो है दूसरे अगर रिएक्शन हो जिसमें ऑक्सीडेशन वगैरह इन्वॉल्व हो। ठीक है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं अगर हमारे पास ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाले रिएक्शन हो, उनसे हमारे पास जो है ये वाले रिएक्शन जो होते हैं वो स्पीडी होते हैं। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ स्पीडी रिएक्शंस। ठीक है, तो इस तरह से इनके रेट्स हाई होते हैं एज कंपेयर टू ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के। ठीक है, रिएक्शंस के मोस्टली हमारे पास कुछ इस तरह के रिएक्शंस हो रहे होते हैं जिसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन अगर हमारे पास देखने को आ रही हो तो उसमें क्या होती है कि हमारे पास जो है वो स्लोअर होते हैं जिसमें इन्वॉल्व होते हैं इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफरेंस। ठीक है, तो वो वाले रिएक्शंस स्लो होंगे, जबकि जो आयनिक ये हम देख रहे हैं कि आयन की सिंपली डिस्प्लेसमेंट हो रही है, आयनिक रिएक्शंस जो हो रहे हैं उसमें क्या हो रहा है कि वो हमारे पास जो है हमारे पास थोड़ी जल्दी हो जाते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो आयनिक रिएक्शंस होते हैं वो ऑक्सीडेशन रिडक्शन से क्या होते हैं, मोर स्पीडी होते हैं। इसके अलावा हम कहते हैं कि जो हमारे पास न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस होते हैं, ठीक है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन जिस तरह हम कहते हैं कि HCl है और NaOH है। ठीक है, वो हमारे पास क्या होता है, यहाँ पर अगर मैं इसको रिप्रेजेंट कर दूं, NaOH हमने लिया सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, और इसको हमने रिएक्ट करवाया HCl के साथ, तो क्या होगा, ये बना के देगा हमारे पास NaCl। ठीक है, और साथ में वाटर, ये और इसी तरह से डबल डिकम्पोजिशन कुछ हमारे पास रिएक्शंस होते हैं, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर लिख देती हूँ, डबल डिकम्पोजिशन। ठीक है, रिएक्शंस होते हैं जो हमारे पास क्या होते हैं जी, स्पीड अप होते हैं, यानी कि डिकम्पोजिशन रिएक्शंस जो होते हैं और इसी तरह से न्यूट्रलाइजेशन वाले रिएक्शंस जो होते हैं वो मोर स्पीडी होते हैं एज कंपेयर टू उन वाले रिएक्शंस के जिसमें हमारे पास बॉन्ड रीअरेंज होते हैं। ठीक है, तो ये हम कह सकते हैं कि ये हमारे पास जो है ये क्या होते हैं, इनके रेट्स हाई होते हैं। ठीक है, इनके हम कह सकते हैं कि हमारे पास ये फास्ट फास्ट रिएक्शंस होते हैं। ठीक है, और जबकि दूसरे हमारे पास जिसमें हम इसको चले लिख देते हैं वेरी फास्ट। ठीक है, एज कंपेयर टू उन वाले रिएक्शंस के जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन हम कहते हैं कि बॉन्ड की क्या करते हैं जी, रीअरेंजमेंट कर रहे होते हैं, या कोवलेंट रिएक्शंस भी हम लिख सकते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारे पास ये जो होंगे ये स्लो होंगे वो वाले रिएक्शन जिसमें बॉन्ड रीअरेंज होते हैं, यानी कि बॉन्ड जो है वो हमारे पास, या कोवलेंट रिएक्शंस हम कह सकते हैं, वो हमारे पास क्या होते हैं, स्लो होते हैं। और न्यूट्रलाइजेशन और डबल डिकम्पोजिशन जो है वो रिएक्शंस हमारे पास फास्ट होंगे। ठीक है, तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि नेचर ऑफ रिएक्टेंट चेंज करने की वजह से हमारे पास रेट जो है वो किस तरह से स्लो या फास्ट हो रहा है। ठीक है, जिस तरह अगर हम बात करें मैग्नीशियम की, ठीक है, मैग्नीशियम की अगर हम ऑक्सीडेशन करते हैं, ठीक है, अब मैग्नीशियम की ही अगर ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये वाला रिएक्शन जो हमारे पास होता है ना, ये क्या होता है जी, हमारे पास रैपिडली हो जाएगा एज कंपेयर टू अगर हम क्या करेंगे, कॉपर की ऑक्सीडेशन करेंगे। यहाँ पर हम अगर कॉपर ले लें इसकी जगह और उसको ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाएं तो ये हमारे पास क्या होगा, ये स्लो होगा, बहुत ही स्लो होगा, एक्सट्रीमली स्लो होगा। ठीक है, तो इस तरह से देखें नेचर ऑफ रिएक्टेंट चेंज करने की वजह से हमारे पास रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो चेंज हो जाते हैं। तो ये है जी फैक्टर अफेक्टिंग रेट्स ऑफ रिएक्शंस, जिसमें हमने नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स को जो है वो डिस्कस किया।